फोन जिसका नाम है पोको M7 5G। ये जो फोन है ये आपको फिलहाल अभी ऑनलाइन 8500 रुपीज में मिल जाएगा। और इस प्राइस पॉइंट पे भाई सबसे पहले इसमें आपको 120 हर्ट्ज डिस्प्ले मिलता है, स्नैपड्रैगन 4 Gen 2 है, 50 मेगापिक्सल डुअल कैमरा सेटअप है, 8 मेगापिक्सल की सेल्फी है, 5160 mAh इसमें आपको बैटरी मिलती है। तो अगर आपको 10,000 के अंदर अपने मॉम डैड को एक फोन गिफ्ट करना है एक बड़ी स्क्रीन के साथ, तो ऐसे में उनको ये फोन पसंद आने वाला, क्योंकि इसका जो डिजाइन है, लुक है, वो थोड़ा सा बढ़िया लगता है प्राइस के हिसाब से। देखो यार, अब ये थोड़ा सा बजट वाला फोन है, तो बजट वाले फोन में क्या ही कंप्लेन करे, पर इसके डिस्प्ले में आपको वाटर ड्रॉप नॉच मिलता है जो इस प्राइस पर मैं कहूंगा एक्सेप्टेबल है। और हाँ, थोड़े से बेजल्स वगैरह है। प्राइस के हिसाब से मैं बोलूंगा डेफिनेटली इट्स अ गुड 5G फोन अंडर 10,000 रुपीज बजट में। 10,000 के अंदर जो दूसरा फोन है भाई, ये मुझे पर्सनली पसंद है।